जहां भारत के कोने कोने में चाइना से इंपोर्ट किए हुए पटाखों को फोड़ा जाता है, वही आज हम आपको बताने वाले हैं भारत में पटाखों की शान अनार को किस तरह से बनाकर तैयार किया जाता है। तो अनार बनाने के लिए सबसे पहले अनार की शेप वाली कागज में बारी बारी से बारूद को भरा जाता है। सभी पटाखों में बारूद भरने के बाद इन्हें एक समान तरीके से फैलाया जाता है। अब सभी पटाखों में एक एक कर कार्डबोर्ड को डाला जाएगा, फिर सभी कार्डबोर्ड को मार मार कर सेट कर लिया जाएगा, फिर सभी पटाखों को बाहर निकाल लिया जाएगा। अब पटाखों के अंदर बारी बारी से मिट्टी को लगाया जाता है ताकि पटाखे के अंदर का बारूद बाहर न आ सके। अब पटाखों में मिट्टी लगाने के बाद इन्हें एक जगह इकट्ठा किया जाएगा, जहां एक एक कर सभी पटाखों में होल करके फ्लूस को लगाया जाएगा। फिर पटाखों को पीछे से पैक करके इस पर पेपर और स्टिकर्स को लगा लिया जाता है। फिर इन्हें पैकेट में पैक करके आप लोगों तक सेल कर देंगे।